मेरे बच्चे, मैं तेरे दिल की कैफियत से वाकिफ हूँ। मैं जानता हूँ कि तू किस क्रम में से गुजर रहा है। जब अपना कोई छोड़ के जाता है तो दिल वाकई ही बहुत परेशान होता है। किसी चीज़ में बिल्कुल दिल नहीं लगता, क्योंकि वो एक अपना जो छोड़ के जाता है वो इस दिल के बहुत करीब होता है। उठना, बैठना, सोना, जागना सब कुछ उसी से मंसूब होता है। लेकिन मेरे बच्चे, दुनिया में तो ऐसा ही होता है। दिल को तोड़ा जाता है, हम बहुत मान कर लेते हैं, हम ये समझ लेते हैं कि यही हमारी पूरी कायनात है। वो एक शख्स ही हमारी ज़िंदगी का महवर बन जाता है। मेरे बच्चे, मैं इस दर्द को बहुत शिद्दत से महसूस कर सकता हूँ। क्योंकि मैं तेरे दिल का बनाने वाला, मैं तेरी सोचों का बनाने वाला हूँ। और मैं जानता हूँ कि तू कितना उदास है। मैं जानता हूँ कि तुझे कहीं कोई चैन नहीं है। मैं जानता हूँ कि दुनिया से तेरा भरोसा उठ गया है, क्योंकि इस दुनियावी मोहब्बत ने तुझे कहीं का नहीं छोड़ा, तुझे ठुकरा दिया है। तुझे अपनी कोई वर्थ नज़र नहीं आती। मेरे बच्चे, तेरी तरह मैं भी इस दर्द में से गुजरता हूँ। तुझे याद है कुछ बरस पहले जब मैंने चाहा कि तू इस इंसान की मोहब्बत में गिरफ्तार ना हो, और मैंने अपनी बाहें भिलाई कि तू मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो, तू मेरे गले से लग जाए, तो तुझे याद है तब तूने मुझे ठुकराया और तू अपनी दुनियावी मोहब्बत की तरफ चला गया। तूने लौट के भी नहीं देखा, तू कभी पछताया भी नहीं, क्योंकि तू अपनी दुनियावी मोहब्बत के साथ बहुत खुश था। तेरे पास सब कुछ था। लेकिन मेरे बच्चे, मैं तब का वहीं पे रुका हुआ हूँ जिस तरह तू आज अपनी दुनियावी मोहब्बत के लिए रो रहा है। मैं तब से रो रहा हूँ, हर दिन, हर रात, हर सुबह शाम। हर लम्हा नहायत बेकरारी में गुजरा, इसलिए जिस तरह तुझे ठुकराया गया और तुझे इस चीज़ का दर्द महसूस होता है, उसी तरह मुझे भी ठुकराए जाने का दर्द महसूस होता है। और तुझे पता है, जब तू अपने आप को छुपाने के लिए, इस दर्द से बचने के लिए बुरी सोहबत में जाता है, अपने जिस्म को छलनी करता है, जब तू खुद को इंजेक्शन लगाता है सुकून के, तो पता है वो इंजेक्शन तेरे बदन पे नहीं, वो तेरे बदन को छलनी नहीं करते, वो मेरे बदन को छलनी करते हैं। वो तेरी रूह को नहीं, मेरी रूह को छलनी करते हैं। और वो बुरी सोचें जो तुझे घेरती हैं, और जब तू अपनी ज़िंदगी का खात्मा चाहता है तो तू मुझे बेहद परेशान करता है। मेरा दिल भर आता है, मैं अपने तख्त से उठकर अपनी बाहें फैलाए खड़ा तुझे आवाज़ें देता हूँ, ऐ मेरे बेटे लौटा, ऐ मेरी बेटी लौटा। देख, तेरी हकीकी मोहब्बत मैं हूँ, और गो सारी दुनिया तुझे छोड़ जाए तो भी मैं हमेशा तुझसे प्यार करता रहूँगा। गो सब मुँह मोड़ जाएं तो भी मैं अपना मुँह तेरी तरफ रखूँगा, गो सब तेरे मुखालिफ हो जाएं तो भी मैं तेरी तरफ हूँगा।
और जब मैं तेरी तरफ हूँ तो सब कुछ तेरी तरफ है। मेरे बच्चे, तू क्यों अपनी पहचान भूल चुका है? इस दुनियावी मोहब्बत को छोड़ और तू जान ले कि तू शाही कहनों का फिरका है, और मैं तुझसे इतना प्यार करता हूँ कि जब तू रातों को उठ उठ के रोता है और तेरे माँ बाप, तेरे प्यार करने वाले कोई भी इस बात से वाकिफ नहीं होता, जब तेरा बिस्तर आंसुओं से तर होता है, तो उस इंसान की मोहब्बत में आंसू बहाता है। तो मेरे बच्चे, मैं तेरा बाप उन आंसुओं को अपनी बोतल में जमा करता हूँ, अपने मशकीज़ा में जमा कर लेता हूँ, क्योंकि वो बेहद कीमती हैं। और मैं तेरे सर के एक एक बाल को गिनता हूँ, मैं अपनी हथेली पर मौजूद तेरे चेहरे को देखता रहता हूँ, और मैं अपने फरिश्तों को हुक्म देता हूँ कि ये मेरा बेटा है, इसकी हिफाजत करो, जश्न का अहतमाम करो, क्योंकि ये लौट आएगा। और सुनना मेरे बच्चे, तुझे तेरी मोहब्बत ने ठुकरा दिया है, लेकिन मैं तुझे अपनाने के लिए तैयार हूँ। मैंने अपने बेटे यीशु को इसीलिए भेजा था। तुझे याद है वो कलवरी का समा, जब वो गिर रहा था, जब वो उठ रहा था, जब वो ठट्ठों में उड़ाया जा रहा था, जब वो सलीब चढ़ाया जा रहा था, जब कील ठोके जा रहे थे, तो उसके उसके जहन के अंदर, उसकी आंखों के अंदर तेरा चेहरा था। वो चाहता था कि तेरा मुझसे मेल मिलाप हो जाए। आजा, लौटा, मैं तुझे बेहद प्यार करूंगा, मैं तुझे अपनी बाहों में ले लूंगा, मैं तुझे इन दुखों से आजादी दे दूंगा, मैं तुझे रहा कर दूंगा। ऐ मेरे बच्चे, लौटा, मेरा दिल नहीं लगता तेरे बगैर, मेरा दिल नहीं लगता तेरे बगैर, तू लौटा, अपनी हकीकी मोहब्बत की तरफ लौटा।